ओम सतगुरु परमात्मा देवाय नमः। अब मैं आपको 11वीं लिंग मुद्रा के विषय में बता रहा हूँ। ये लिंग मुद्रा 11वीं मुद्रा है। इस मुद्रा में ये किस प्रकार से करनी चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये मुद्रा बड़ी अनोखी मुद्रा है। इस मुद्रा से अनेक प्रकार के रोग कटते हैं। इसलिए इस वीडियो को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके इसको शेयर करें। शेयर करके घर घर तक, जन जन तक, हर प्राणी तक, हर जीव तक इस वीडियो को पहुंचाने की कृपा करें, जिससे बड़ी आपकी उन्नति होगी, सबकी उन्नति होगी। आपको बड़ा लाभ मिलेगा, आपको बड़ा सुख होगा, आपका बहुत बड़ा धर्म होगा, आपका बहुत बड़ा पुण्य होगा, जिससे जन जन तक इसको पहुंचाने की कोशिश करें, क्योंकि अनेक रोग को ये मुद्रा ठीक करती है। इसलिए जन जन तक, हर प्राणी तक ये पहुंचेगी तो सब प्राणियों का भला होगा। सबका भला होने से अपना भला होता है। इसलिए इस वीडियो को सब तक, हर जन जन तक पहुंचाने की कोशिश करें। और आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कर देवें और जन जन तक पहुंचाने के लिए शेयर करें। पसंद आए तो इसको लाइक भी कर देवें, परंतु जन जन तक पहुंचाने की कमी न छोड़ें, जिससे हर व्यक्ति इसका लाभ उठा सकें, हर प्राणी इसका लाभ उठा सकें। यह मुद्रा बड़ी लाभदायक मुद्रा है। मैंने 11 मुद्राओं के विषय में, वैसे तो मुद्रा बहुत है, परंतु मुख्य 11 मुद्राओं के बारे में मैंने, जो कि सरल और सीधी मुद्राएं हैं, हर इंसान कर सकता है, हर प्राणी कर सकता है, हर समय में कर सकता है। इसलिए इस मुद्रा को हर प्राणी साध सकता है, जिससे अनेक प्रकार के रोगों से मनुष्य बच सकता है। इसलिए इन मुद्राओं को घर घर तक पहुंचाने की कोशिश करें। इस वीडियो को घर घर पहुंचाने की कोशिश करें। वीडियो घर घर तक पहुंच जाएगा। इसको आप शेयर कर देवें, इसको लाइक कर देवें, शेयर कर देवें, जन जन तक पहुंचाने की कोशिश कर देवें। और आप सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से जो भी वीडियो मैं तैयार करूँगा वो आप तक पहुँच जाएगा। अब इस 11वीं लिंग मुद्रा के विषय में सुनो। एकदम सीधा सुखासन लगा करके, यानी सुखासन से कहते हैं, सीधी पलाथी मार कर बैठते हैं, इसको सुखासन कहते हैं। सुखासन लगा करके कमर सीधी रखें, गर्दन सीधी रखें, दोनों हाथों को गोडों पर एकदम सीधा रख लें। फिर दोनों हाथों को ऊपर की ओर अपने सामने, अपने चेहरे के सामने, छाती के सामने, एकदम मुंह के सामने, दोनों हाथों को एकदम सीधा आगे पर लंबाई में सीधा करें। फिर दोनों हाथों के हथेलियों को मिला करके दोनों हाथों की अंगुलियों को सटा करके, जिस प्रकार से मैंने स्क्रीन में चित्र दिया उस चित्र के अनुसार मुद्रा बना लें। हाथों को एकदम सीधा रखें, कमर गर्दन एकदम सीधी रखें, चेहरे को एकदम सीधा रखें, ऊपर नीचे नहीं, मुद्रा के सामने देखते रहें। इस मुद्रा को चित्र के अनुसार मुट्ठी बांधे तथा बाएं हाथ के अंगूठे को खड़ा रखें, अन्य उंगलियां बंधी हुई रखें, और बाएं हाथ के जो अंगूठा है उसको खड़ा रखें, अन्य उंगलियां बंधी हुई रखें। इस मुद्रा से लाभ क्या होगा? यह शरीर में गर्मी बढ़ाती है, सर्दी को ठीक करती है, जुकाम को ठीक करती है, दमे के रोग को ठीक करती है, खांसी कफ बलगम को ठीक करता है, साइनस बीमारी को ठीक करती है, लकवा ठीक होता है तथा नीमन रक्तचाप में लाभ होगा, कफ बलगम को सुखाती है, यह गर्मी बहुत बढ़ाती है। इस मुद्रा का प्रयोग करने पर जल, फल, फलों का रस, घी और दूध का सेवन अधिक मात्रा में करें। इस मुद्रा को अधिक लंबे समय तक न करें, रोग ठीक होने तक ही करें, क्योंकि यह शरीर में गर्मी बढ़ाती है, सर्दी जुकाम को ठीक करती है, दमा को ठीक करती है, खांसी कफ बलगम को ठीक करती है, साइनस बीमारी को ठीक करती है, लकवा को ठीक करती है तथा नीमन रक्तचाप में लाभप्रद है, यह कफ को सुखाती है। इसलिए इस मुद्रा से अनेक प्रकार के रोग खत्म होती हैं। इसलिए हर प्रकार का रोगी इससे ठीक होगा। इसलिए इसको शेयर करें, घर घर तक, जन जन तक, हर प्राणी तक पहुँचाने की कोशिश करें, जिससे आपका बड़ा भला होगा। ये मैंने कोई धन कमाने के लिए और कोई मान बढ़ाई के लिए ये वीडियो मैंने नहीं बनाया है। ये वीडियो हर मनुष्य का जीवन का कल्याण हो, जीवन सुखी हो, शरीर सुखी हो, मन सुखी हो, तन सुखी हो। इसलिए क्योंकि मनुष्य शरीर मिला ही दूसरे की भलाई करने के लिए, इसलिए जन जन तक अच्छी अच्छी बातें पहुंचाने की मेरे मन में आई। इसलिए इस बातों को मैं जन जन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ। जहाँ तक मेरी कोशिश है, मैं हर व्यक्ति तक इन बातों को पहुँचाने की कोशिश में लगा हूँ। इसलिए आप तक ये बातें पहुँचे तो आप इस बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, सब जन तक, हर जन जन तक इसको पहुँचाने की कोशिश करें, आपका बड़ा भला होगा। वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर देवें और शेयर करें और लाइक कर देवें तथा जन जन तक उसको पहुँचाने की कोशिश करें। मानव शरीर अनंत रहस्यों से भरा हुआ है। शरीर की अपनी एक मुद्रा में ही भाषा है, जिससे करने से शारीरिक स्वास्थ्य लाभ में सहयोग प्राप्त होता है। यह शरीर 5 तत्वों के योग से बना है। 5 तत्व हैं: पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु एवं आकाश।
शरीर में जब भी इन तत्वों का असंतुलन होता है तब रोग पैदा हो जाते हैं। यदि हम इनका संतुलन करना सीख जाएं तो बीमार हो ही नहीं सकते, एवं यदि हो भी जाएं तो इन तत्वों को संतुलित करके आरोग्यता वापस ला सकते हैं। हस्तमुद्रा चिकित्सा के अनुसार हाथ तथा हाथों की अंगुलियों और अंगुलियों से बनने वाली मुद्राओं में आरोग्य का राज छिपा हुआ है। हाथ की अंगुलियों में पंचतत्व प्रतिष्ठित है। ऋषियों मुनियों ने हजारों साल पहले इसकी खोज कर ली थी एवं इसे उपयोग में बराबर प्रतिदिन लाते रहे, इसलिए वे लोग स्वस्थ रहते थे। ये शरीर में चैतन्य को अभिव्यक्ति देने वाली कुंजियाँ हैं। मनुष्य का मस्तिष्क विकसित है, उसमें अनंत क्षमताएं हैं। ये क्षमताएं आवृत है, उन्हें अनावृत करके हम अपने लक्ष्य को पा सकते हैं। नृत्य करते समय भी मुद्राएं बनाई जाती है जो शरीर के हजारों नसों एवं नाड़ियों को प्रभावित करती है और उनका प्रभाव भी शरीर पर अच्छा पड़ता है। हस्त मुद्राएं तत्काल ही असर करना शुरू कर देती है। जिस हाथ में ये मुद्राएं बनाती हैं शरीर के विपरीत भाग में तुरंत असर होना शुरू हो जाता है। इन सब मुद्राओं का प्रयोग करते समय वज्रासन, पद्मासन अथवा सुखासन का प्रयोग करना चाहिए। इन मुद्राओं को प्रतिदिन 30 से 45 मिनट तक करने से पूर्ण लाभ होता है। एक बार में न कर सके तो दिन 2-3 बार में भी किया जा सकता है। किसी भी मुद्रा को करते समय जिन अंगुलियों का कोई काम न हो उन्हें सीधी रखें। वैसे तो मुद्राएं बहुत है, पर कुछ मुख्य मुद्राओं का वर्णन मैंने यहाँ किया है, जिसमें ज्ञान मुद्रा, वायु मुद्रा, आकाश मुद्रा, शून्य मुद्रा, पृथ्वी मुद्रा, सूर्य मुद्रा, वरुण मुद्रा, पान मुद्रा, अपान वायु या हृदय रोग मुद्रा, प्राण मुद्रा, लिंग मुद्रा इत्यादि 11 मुद्रा का मैंने यहाँ प्रयोग किया है। आप मुद्रा नंबर 1, मुद्रा नंबर 2, मुद्रा नंबर 3 इस प्रकार से आप मेरे चैनल में देखोगे तो आपको ये 11 मुद्राओं के विषय में मैंने जो लिखा है आपको मिल जाएगा। आप इस नाम से चैनल को निकाल लें। सुनिए चैनल किस नाम से है? महावीर प्रसाद शर्मा, गोसाई सर, सूरतगढ़, श्री गंगानगर, राजस्थान। इस नाम से आप चैनल को निकालोगे यूट्यूब पर तो चैनल निकल जाएगा। और इस चैनल में आप फिर ऐसा लिखोगे मुद्रा नंबर 1 तो 1 नंबर की मुद्रा के विषय में मिल जाएगा। मुद्रा नंबर 2 तो 2 नंबर की मुद्रा के विषय में मिलेगा। फिर मुद्रा नंबर 3, मुद्रा नंबर 4, मुद्रा नंबर 5, मुद्रा नंबर 6, मुद्रा नंबर 7, मुद्रा नंबर 8, मुद्रा नंबर 9, मुद्रा नंबर 10 और मुद्रा नंबर 11। इस प्रकार से आप 11 मुद्राओं के विषय में जान सकोगे। और 11 मुद्राओं का विषय में जिस प्रकार से मैंने लिखा है उसका प्रयोग करने से उनके अंदर जिस रोग का शमन किया हुआ है वो रोग सब ठीक हो जाएगा। जो लिखा है वैसा वैसा होगा, इसमें कोई किसी प्रकार की भी त्रुटि नहीं रहेगी। आप सावधानी पूर्वक इसको करके देखें, आजमा करके देखें, इस्तेमाल करके देखें। इस्तेमाल करने से पता लगेगा कितनी सुंदर बढ़िया बात है, कितनी सुंदर इस मुद्रा चिकित्सा के विषय में मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश करी है। आपको ये बढ़िया लगे तो लाइक करें, जन जन तक पहुंचाने की कोशिश करें, हर मनुष्य इसका लाभ उठा सकें। आज के समय में शायद ऐसा कोई से मनुष्य हैं जो मतलब एकदम निरोग है, बाकी हर प्रकार के बहुत प्रकार के रोग आज के समय में फैल रहे हैं। इन सब प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए दवाइयों का भी प्रयोग किया जा रहा है, योगा का भी प्रयोग किया जा रहा है, देसी दवाई, अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग किया जा रहा है, एलोपैथी का प्रयोग किया जा रहा है, होम्योपैथी का प्रयोग किया जा रहा है, देसी जड़ी बूटियों का प्रयोग किया जा रहा है, घरेलू नुस्खों का भी प्रयोग किया जा रहा है। इसी के साथ मैंने इस मुद्रा चिकित्सा को भी आप तक पहुंचाने की कोशिश की है, जो सब ऋषियों मुनियों वेद शास्त्र ग्रंथों पुराणों की बातें हैं, आज की नहीं सदा से जो चली आ रही है, सदा से जो ऋषियों मुनियों ने हजारों साल पहले इसकी खोज कर ली थी, वो सब मुद्राएं मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश करी। आप इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और जन जन तक पहुंचाने के लिए शेयर करें, और पसंद आए तो इसको लाइक भी कर दें। सतगुरुदेव भगवान की जय हो।